बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल चाल है। उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल करम से सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्लाह इसी तरह आपको खुश रखे। जी व्यूअर्स, आज हम बनाने जा रहे हैं दाल चना, जिसके लिए हम लेंगे उबाइल दाल चना। दाल चना को हमने पहले उबाइल कर लिया है। इसके बाद लहसुन और प्याज का पेस्ट लेंगे, गरम मसाला पाउडर, मेथी ये हमने 2-2 टीस्पून लिए, नमक 1 टीस्पून, रेड चिली 1 टीस्पून, हल्दी 1 टीस्पून, टमाटर दरमियानी साइज़ की 1 और 2 सब्ज़ मिर्चें। जी, दाल चना बनाने के लिए हम सबसे पहले ऑयल को गर्म करें। जी व्यूअर्स, रेसिपी शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें। वेलकम बैक टू माई चैनल देसी किचन। जी व्यूअर्स, अब हमारा ऑयल गर्म हो गया है। हम इसमें लहसुन और प्याज का पेस्ट ऐड करेंगे। जी व्यूअर्स, जैसा कि आप देख रहे हैं हमारा प्याज लाइट ब्राउन हो चुका है। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, टमाटर और सब्ज़ मिर्चें, नमक, रेड मिर्च और हल्दी, गरम मसाला पाउडर और मेथी। जैसा कि मैंने आप इन तमाम चीज़ों की क्वांटिटी आपसे शेयर कर दी है कि हमने कितना कितना ऐड किया है। आप अपनी मर्ज़ी से भी ऐड कर सकते हैं। जी व्यूअर्स, जैसा कि आप देख रहे हैं कि दाल के लिए हमारा मसाला रेडी हो चुका है। अब हम इसमें अपनी दाल चना ऐड करेंगे और हम दाल के मुताबिक इसमें पानी ऐड करेंगे। जितनी क्वांटिटी से आपकी दाल है उस हिसाब से हम इसमें पानी ऐड करेंगे। जी व्यूअर्स, अब दाल ऐड करके इसमें पानी अपने हिसाब का ऐड करना है, उसके अपनी ज़रूरत के मुताबिक। इसके बाद हम प्रेशर लगा देंगे। दाल को हमने पहले थोड़ा सा बॉईल किया था, अच्छे से बॉईल नहीं था किया। अब हम इसको प्रेशर लगा देंगे और दाल हमारी अच्छे से बॉईल हो जाएगी। जी व्यूअर्स, हमारी दाल चना रेडी हो चुकी है। जैसा कि आप देख रहे हैं कि हमारी रेसिपी का फाइनल लुक है। लास्ट में मैं फिर आपसे वही रिक्वेस्ट करूँगी कि प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग अवर वीडियो।